नेस्ट यानी कि घोंसला पक्षियों के लिए न केवल एक आरामदायक स्थान होता है बल्कि ये उनकी सुरक्षा और बच्चों के पालन पोषण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हर पक्षी का घोंसला उसके जीवन और पर्यावरण के आधार पर अलग होता है, जो कि पेड़ों की शाखाओं के ऊपरी भाग, मध्य भाग, नीचे की शाखाओं पर या पेड़ों की छायादार गहराइयों में बने होते हैं। पक्षी अपने घोंसले का स्थान आसपास के पर्यावरण के हिसाब से चुनते हैं। पक्षी अपने घोंसले के निर्माण के लिए कई सामग्री का उपयोग करते हैं, जैसे कि पौधे की डालियां, गोंद, बालू और चमकदार धागा। वे इन्हें मुख्य रूप से अपने मुंह की मदद से बांधते हैं और अपने घोंसले को एक खास आकार देते हैं। मादा पक्षी अकेले ही अपने घोंसले को बनाती है। वह अपने चूजों को गर्म रखने के लिए और उनकी देखभाल के लिए यह सब करती है, जब तक कि वह पूरी तरह से उड़ना ना सीख जाए। घोंसले की सुरक्षा बहुत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि ये पक्षियों के बच्चों की जिंदगी को सुरक्षित